हेलो फ्रेंड्स, महर इलेक्ट्रॉनिक चैनल पर आपका स्वागत है। ये हमारे पास सोनीलाइट स्विच है। हमने महिंद्रा ट्रैक्टर की खोल ली है, तो इसके अंदर पानी आ चुका था, इसके लिए ख़राब हो चुका है। ये हमने कैप इसकी खोल ली है और ये कैप के अंदर भी आप देखो बहुत ही जंग लग चुका है। इसको हम साफ़ करेंगे। अब देखो यार गाइस, यहाँ पे ये जो प्लंजर है उसके अंदर भी कितना जंग लग चुका है, पूरी ख़राब हो चुकी है स्प्रिंग सब। कैप के अंदर से हमने बोल्ट निकाल ली है दोनों, और बोल्ट आप देख सकते हो, दोनों बोल्ट मेरे हाथ के अंदर मैंने निकाल लिए है। तो बोल्ट को भी हमें साफ़ करना है। और यहाँ पे मैंने प्लंजर को भी ये सोनीलाइट स्विच के अंदर से बाहर निकाल लिया है। और हम ये दोनों जो है, और गाइज आप देखो यहाँ पे स्प्रिंग की हालत बहुत ही ख़राब हो चुकी है, इसको नई डालनी पड़ेगी। और ये प्लंजर को भी हम सर्विस करेंगे क्योंकि इसके ऊपर बहुत ही जंग लग चुका है। और स्प्रिंग हमने नई ले ली है गाइज, ये स्प्रिंग को हम लगाएंगे और पहले प्लंजर को हम सर्विस कर लेंगे। इस तरीके से इसको साफ़ कर लेना है ताकि जंग पूरा वहाँ से साफ़ हो जाए। कुछ इस तरीके से हम तीनों जो इसकी चीज़ें हैं उसको साफ़ कर लेंगे। तो यहाँ पे देखो गाइज, इसको तीनों बोल्ट और इसका प्लंजर था वो हमने सर्विस कर लिया है, कंप्लीट साफ़ कर रहा है। और सोनीलाइट स्विच के अंदर हमने प्लंजर को लगाया है, पीछे से स्प्रिंग को लगाना है। और स्प्रिंग को लगाने के बाद इसके ऊपर देखो गाइज, यहाँ पे वाइसर लगता है एक प्लास्टिक का, उसको लगाना है। उसके बाद हम नट लगा देंगे। तो यहाँ पे गाइज देखो आप नट लगा दिए हैं और इसको अब फिटिंग कर लेना है। और इसको अच्छी तरीके से देख लेना है वर्क होती है कि नहीं होती है। अब देख लो गाइज, इस तरीके से इसको वर्किंग कराना है। और ये प्लंजर कैसे वर्क कर रहा है आप देखो गाइज यहाँ पे। और यहाँ पे हम इसको कैप लगा देंगे। अब इसके ऊपर जो आती है उसको आपको देख के लगाना है, क्योंकि उसके बीच के अंदर जो बोल्ट है उसके अंदर प्लंजर जाना चाहिए। कुछ इस तरीके से उसको फिट करना है। और इसको मैं फिट करके फिर पिस्टन के ऊपर मैं ग्रीस लगा दूंगा गाइज। इस तरीके से ग्रीस लगा देंगे ताकि जो हमारी सोनीलाइट स्विच है उसको अच्छी तरीके से इसके अंदर पिस्टन वर्किंग करे। तो ये सोनीलाइट स्विच है गाइज, इसको अच्छी तरीके से हमें अर्थिंग का जो वायर है उसको हमें लगाना है। सेल के अंदर जो अंदर वाला वायर है उस तरीके से इसको लगा के इसको फिटिंग कर लेंगे और बोल्ट लगा देंगे। तो देखो गाइज, इसको मैं इस तरीके से कुछ इसको लगा रहा हूँ, तो इसको फिटिंग कर लिया है। अभी यहाँ पे बोल्ट लगा दूंगा मैं। तो इसको देखो गाइज, यहाँ पे मैंने कंप्लीट इसके वायर लगा दिए है और फिटिंग कर लिया है। कैसा आपको वीडियो लगा? वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर